दोस्तों, अगर ये पिंक पेपर को जो इस दीवार पर फूंक मारकर ज्यादा देर तक रोकेगा, उसे मिलेगा एक आईफोन। पहले ब्लैक टी शर्ट वाली लड़की फूंक मारकर पिंक पेपर को रोकती है और ये तो 51 सेकंड ही रोक पाती है। ये वाली लड़की तो 1 मिनट 8 सेकंड तक रोक पाती है और ये दो लड़की जल्द ही हार मान जाती है। अब बारी है इस लड़का का। क्या दोस्तों, इन लड़कियों से ज्यादा देर तक फूंक मारकर इस पेपर को दीवार पर रोक पाएगा और एक आईफोन जीत पाएगा कि नहीं? उसे देखने से पहले रुक जाओ बेटा, वीडियो को ऊपर मत करो। इसे तुम अपने कोमल हाथों से एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना मेरे। और ये क्या दोस्तों, ये लड़का तो ज्यादा देर तक पेपर को फूंक से रोककर आईफोन जीत जाता है।